Students, welcome to the classes of Ray Academy. Today we are studying financial statements of a company. कंपनी का जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस एंड बैलेंस शीट। तो नेचर ऑफ अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नेचर क्या है? फॉलोइंग डिस्कशन एक्सप्लेन्स द नेचर ऑफ अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। फर्स्ट होता है रिकॉर्डेड फैक्ट्स। इन the term recorded facts means recorded transactions in the books of accounts on the basis of evidences। साक्ष्य के हिसाब से चीजें लिखा जाता है, एविडेंस के हिसाब से सारे चीजें अकाउंट्स में लिखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अमाउंट ऑफ कैश इन हैंड, कैश एट बैंक, डेटर्स, सेल्स, परचेजेस एटसेट्रा आर रिकॉर्डेड फैक्ट्स। ये सारे एक्चुअली जो हुआ है वही उसी को हम लिखते हैं, दैट इज कॉल्ड रिकॉर्डेड, दोज आर कॉल्ड रिकॉर्डेड फैक्ट्स। तो नेचर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एक बड़ा नेचर होता है रिकॉर्डेड फैक्ट्स। देन अकाउंटिंग कन्वेंशंस, सेकेंड होता है अकाउंटिंग कन्वेंशंस। अकाउंटिंग कन्वेंशंस क्या होता है? ट्रांजैक्शंस आर रिकॉर्डेड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट फॉलोइंग अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स एंड कन्वेंशंस। अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट और अकाउंटिंग कन्वेंशंस को फॉलो करके अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं। रिकॉर्डेड फॉलोइंग अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट और अकाउंटिंग कन्वेंशंस। फॉर एग्जांपल, बिकॉज ऑफ अ कन्वेंशन ऑफ अ प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म, ये एक कन्वेंशन है। ऑल एक्सपेक्टेड एंड आउट एक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस, जो चीज़ें हुआ नहीं, हम आशा कर रहे हैं कि ये खर्चा होगा, ये लॉस होगा, आर प्रोवाइडेड व्हाइल एक्सपेक्टेड गेन्स एंड प्रॉफिट्स आर इग्नोर्ड। हम हमेशा फ्यूचर एक्सपेंसेस, फ्यूचर लॉसेस जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसके लिए पैसे रखेंगे, प्रोविजन रखेंगे, बट जब हम फ्यूचर में गेन या प्रॉफिट होने वाला है उसके लिए कोई प्रोविजन नहीं रखेंगे। It means that a real financial performance and financial position of the business may be better than what is shown by the financial statements. The use of accounting concepts and conventions makes financial statements reliable, understandable and comparable. ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रिलेएबल, अंडरस्टैंडेबल एंड कंपेरेबल बनाता है। Accounting concepts and assumptions. Accounting concepts and assumptions. Financial statements are prepared following accounting concepts or assumptions. Accounting concepts और assumptions को लेकर फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है। फॉर एग्जाम्पल, अंडर द गोइंग कंसर्न कंसेप्ट के हिसाब से it is assumed that the business should continue for a foreseeable future. Going concern concept बताता है कि बिजनेस फ्यूचर के कई दिनों तक चलेगा। इंडेफिनाइट पीरियड, फोरसिएबल मतलब इंडेफिनाइट मतलब चलता रहेगा। प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट एंड इंटेंजिबल एसेट्स आर शोन इन द बैलेंस शीट एट कॉस्ट। ये सारे फिक्स्ड एसेट, टेंजिबल, इंटेंजिबल, कॉस्ट प्राइस में जितने में खरीदा है उसमें दिखाते हैं। The use of accounting concepts and intangible assets are shown in the balance sheet at cost. The use of accounting concepts and assumptions also makes the financial statements reliable, understandable and comparable. ये तीनों दिखा देता है। तो देन फोर्थ होता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। फोर्थ में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होता है? तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स प्रिस्क्राइब्ड इन द कंपनीज एक्ट 2013। ये कहाँ प्रिस्क्राइब होता है ना? कंपनीज एक्ट 2013 में प्रिस्क्राइब होता है। 2013 आर मैंडेटरी इन नेचर, ये कंपल्सरी इन नेचर, एंड द गाइडलाइंस फॉर प्रिपेयरिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। इसी गाइडलाइन के ऊपर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ अ कंपनी प्रिपेयर किया जाता है। इफ द एप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स or a part thereof are not followed, it is considered that the financial statements do not give a true and fair view. अगर गाइडलाइंस या गाइडलाइन का एक पार्ट हमने फॉलो नहीं किया, इसका मतलब है फाइनेंशियल स्टेटमेंट ट्रू एंड फेयर व्यू दिया नहीं। देन फिफ्थ,
सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज, सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज, अकाउंटिंग पॉलिसी का सिलेक्शन कैसे होता है? सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज हैव important impact on or bearing on financial statements. In selection of accounting policies, personal judgments, accounting policy का सिलेक्शन में पर्सनल जजमेंट्स प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल. फॉर एग्जाम्पल, चॉइस ऑफ सिलेक्टिंग ए मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन. एक मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन सिलेक्ट करेंगे, आइदर स्ट्रेट लाइन मेथड फॉलो करेंगे और रिटन डाउन वैल्यू मेथड फॉलो करेंगे. दैट लाइज विद द मैनेजमेंट. वो मैनेजमेंट कुछ भी सिलेक्ट कर सकता है, which has a bearing on the financial performance and position. फाइनेंशियल परफॉर्मेंस मतलब प्रॉफिट एंड लॉस, फाइनेंशियल पोजीशन मतलब बैलेंस शीट, ये दोनों के ऊपर बियरिंग होता है, इम्पैक्ट करता है. अनदर एग्जाम्पल इज सिलेक्शन ऑफ ए मेथड ऑफ इन्वेंट्री वैल्यूएशन, वेटेड एवरेज और लिफो. ये स्टॉक वैल्यूएशन का मेथड है, इन्वेंट्री वैल्यूएशन का मेथड. आई लिफो मेथड फॉलो करेंगे तो दूसरा रिजल्ट आएगा, एवरेज वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड फॉलो करोगे तो और एक रिजल्ट आएगा. तो उसका बियरिंग होता है किसके ऊपर ना, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस एंड फाइनेंशियल पोजीशन या सिलेक्शन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी में ये डिपेंड करता है. एस्टिमेट्स, एस्टिमेट्स आर नेसेसरी, एस्टिमेट्स आर नेसेसरी फॉर प्रिपेयरिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. तो एस्टिमेट के बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट कभी कभी बनता है एंड हैव ए बियरिंग ऑन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर इसका बियरिंग होता है. एंड for example, useful life of fixed asset is estimated to provide depreciation. The useful life of a fixed asset, useful life of a fixed asset is estimated to provide depreciation, estimating expenses or doubtful debts to make provision. इसके ऊपर estimate के हिसाब से होता है. Then sources of financial information. फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का सोर्स कहाँ से होता है? किसी सोर्स से ये सारे जो हमारा कैश बुक ये वो डेफिनेशन कैसे, इसको सब कौन सी सोर्स से लाकर, कौन सी सोर्स से इसको लाते हैं? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आर द सोर्स ऑफ अ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच कंक्लूजन्स आर ड्रॉन अबाउट द प्रॉफिटेबिलिटी एंड फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ ए कंपनी. तो सोर्स ऑफ अ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन होता है जिसके ऊपर की ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच कंक्लूजन्स आर ड्रॉन, जिसके ऊपर हम कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं अबाउट द प्रॉफिटेबिलिटी, जिसके हिसाब से हमारा प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर कंक्लूजन ड्रॉ होता है और फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में पता चलता है. तो दिस वाज व्हाट वी स्टडीड टुडे, दैट इज ऑल अबाउट दिस नेचर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट. फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नेचर क्या है, दैट वी डिड दिस वन टुडे.